बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। बहुत सारे क्वेश्चन थे स्टूडेंट के और काफ़ी डेज से मैं वीडियो नहीं बना सका, तो आज आपके तमाम सवालों के जवाब दिए जाएंगे। तो इसमें जो है वो माली पटवारी की जॉब्स के हवाले से भी बात होगी, क्योंकि उसके हवाले से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा इरिगेशन डिपार्टमेंट में जो टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है आगे नेक्स्ट, उसके हवाले से भी बात होगी। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट का टाइपिंग टेस्ट हो चुका है उसके हवाले से भी बात होगी, और आगे जो जॉब्स आ रही हैं उसके हवाले से भी डिस्कशन होगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने जा रही है, और इसमें हम आपको नोट्स के हवाले से भी बताएंगे कि आपने कहाँ से तैयारी करनी है। ज़िलेदार का पेपर भी अनकरीब होने वाला है, उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो ये तमाम डिस्कशन इंशाल्लाह इस वीडियो में डिटेल के साथ होगी, क्योंकि पहले काफ़ी देर से मैं वीडियो नहीं बना सका। तो तमाम स्टूडेंट जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके आगे शेयर कर दें। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं जो ग्रुप का लिंक भी दे दूंगा, आप उस ग्रुप को फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन करें। वहाँ पे आपको डेली जॉब्स की अपडेट भी मिलेगी और जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर है वो भी शेयर किया जाएगा। तो बात करते हैं इरिगेशन डिपार्टमेंट की टाइपिंग टेस्ट के हवाले से। तो ग्रुप में भी स्टूडेंट मैसेजेस करते रहते हैं सारा दिन, तो उनको मैं बता दूं कि आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो ईद के बाद होगा। अब ईद के भी फ़ौरन बाद आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होने वाला, और इसका दौरानिया भी काफ़ी लंबा रहेगा, क्योंकि ये डिवीज़न वाइज टाइपिंग टेस्ट आपका होना है। तो जो रिज़ल्ट पहले आए थे जिन डिवीज़न के, उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो भी पहले होगा कंडक्ट। ये आप बात माइंड में रख लें। जिस तरह लाहौर का फर्स्ट में आया था और इसके साथ और भी डिवीज़न थे एक दो, उनका आया था, तो उनका अब टाइपिंग टेस्ट भी सबसे पहले होगा। और ये टाइपिंग टेस्ट आपका कम से कम जो है वो 1 से 1.5 मंथ तक कंटिन्यू रहेगा, जारी रहेगा। और उसके बाद फिर आपका जो है वो 40 डेज़ के अंदर अंदर आपका टाइपिंग का रिज़ल्ट आएगा। फिर आगे जो है 40 डेज़ के बाद आपका इंटरव्यू शेड्यूल होगा। तो ये जो प्रोसेस है आपका कंप्लीट, अगर प्रोसेस की बात करें तो इसमें कम से कम जो है वो मेरे ख्याल के मुताबिक नेक्स्ट जो हो 3 से 4 मंथ जो है आपके लग जाएंगे। इसलिए आप जो है हौसले से काम लें और अपनी टाइपिंग पे फोकस करें, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो चुका है, लोगों ने टाइपिंग बहुत ज़्यादा बना ली है। और अब एक्यूरेसी की बात करें कि कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि जी एक्यूरेसी मैटर नहीं करती। अब मैं आपको जो है वो सारी चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ, आप खुद ही समझ जाएंगे कि एक्यूरेसी मैटर करती है या नहीं करती। जब आप टाइपिंग देने जाते हो तो जब आप जो है वो मिस्टेक ज़्यादा करते हो तो फिर आपकी जो टाइपिंग स्पीड है, नेट स्पीड, वो ऑटोमेटिक गिर जाती है। जबकि आपकी जो नेट स्पीड ही वहाँ पे काउंट हो रही होती है कि आपने नेट स्पीड जो है वो कितनी निकाली है। तो इसलिए जब आप गलतियाँ ज़्यादा करते हो तो एक्यूरेसी आपकी जब कम होती है तो फिर आपकी नेट स्पीड पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है। इसके अलावा जो है जब आप टाइपिंग टेस्ट बहुत सारे स्टूडेंट पास कर लेते हैं, जब वो इंटरव्यू में अपीयर होते हैं तो जो जो इंटरव्यू ले रहा होता है उसके पास आपका सारा डाटा मौजूद होता है। तो वहाँ पे भी वो देख रहा होता है कि इस बंदे की जो एक्यूरेसी बहुत कम है, तो वहाँ पे जब वो नंबर लगा रहा होता है, क्योंकि उसके पास जो है वो 100 मार्क्स होते हैं, 100 नंबर, तो वो भी वहाँ पे भी आपको जो है वो इफ़ेक्ट पड़ता है। और आपके इंटरव्यू में जो मार्क्स हैं वो भी आपकी टाइपिंग और एक्यूरेसी को देख के मद्देनज़र रखते हुए ही दिए जाते हैं। तो इसलिए आपकी एक्यूरेसी जो है वो कम से कम 85 से ऊपर होनी चाहिए। बेहतर तो ये है कि 90 प्लस हो, लेकिन कम से कम आपकी 85 से ऊपर एक्यूरेसी होनी चाहिए। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको टाइपिंग के हवाले से प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो अगर कोई नए स्टूडेंट जो टाइपिंग के हवाले से हमारी गाइडलाइन चाहते हैं, उनको नए पैराग्राफ चाहिए, पास्ट पैराग्राफ जो मुख्तलिफ टेस्ट में आ चुके हैं वो चाहिए, तो हमारा एक स्पेशल टाइपिंग का ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसकी मामूली सी फ़ीस है, वो आप पे करें, आपको वहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। वहाँ पे आपको हर किस्म की अपडेट भी मिलती रहती है, और टिप्स एंड ट्रिक्स जो टाइपिंग के हवाले से होती हैं वो सारी वहाँ पे डिस्कस की जाती हैं।
तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जिनकी टाइपिंग बहुत कम थी जब उन्होंने वो ग्रुप ज्वाइन किया, अब उनकी टाइपिंग जो है वो 50 प्लस जा रही है। और इसके अलावा कोई स्टूडेंट जो जर्नल तैयारी करना चाहता है 1 पेपर की और उसको कोई अथेंटिक नोट्स चाहिए विद एक्सप्लेनेशन, तो हमारे पास नोट्स हैं जिसमें 8 से 10,000 क्वेश्चन हैं। और अगर आप वो कर लेते हैं तो ये गारंटी है 100% कि आपका कोई भी पेपर हो, उसमें ज़िलेदार का है, उसमें असिस्टेंट का है, उसमें कोई भी 1 पेपर जो है वो आप क्रैक कर सकते हैं सिर्फ वो नोट्स करके। उन नोट्स की खासियत ये है कि उनमें जो भी क्वेश्चन है उसके साथ उसकी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दी हुई है, ताकि आपको क्वेश्चन के बैकग्राउंड का पता चले। इंटरव्यू में भी आपकी वहाँ पे हेल्प होगी और आपको उससे मिलता जुलता कोई और क्वेश्चन पेपर में आता है तो वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो वो नोट्स आप हमसे जो है वो परचेज़ कर सकते हैं। तो व्हाट्सअप जो है वो नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और आप जो है वो नोट भी कर लें, 030875955654। इसके अलावा बात करते हैं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के टाइपिंग टेस्ट के हवाले से, क्योंकि वो टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है और उसमें माशाल्लाह स्टूडेंट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है वो उन्होंने टाइपिंग टेस्ट क्लियर किया और अच्छी टाइपिंग स्पीड के साथ जो है वो टाइपिंग टेस्ट क्लियर किया। अब इंटरव्यू जो है वो मैटर करता है, उसमें इंटरव्यू की आप तैयारी करें। इंटरव्यू के हवाले से आपको जो है वो कंप्यूटर के रिलेटेड या जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन आपको चाहिए या आप तैयारी करना चाहते हैं, आपको नोट्स चाहिए, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और हमसे जो है वो तमाम नोट्स परचेज़ कर सकते हैं जो आपके इंटरव्यू में आपकी हेल्प करेंगे। और इंटरव्यू ही वही चीज़ है जो आपको जॉब दिलवाएगा, क्योंकि 100 मार्क्स का इंटरव्यू होता है। अब ज़िलेदार के जो एग्ज़ाम है वो इंशाल्लाह ईद के 15 से 20 दिन के बाद जो है वो शेड्यूल हो जाएगा। और इरिगेशन डिपार्टमेंट का जो टाइपिंग टेस्ट है वो भी ईद के जो है वो कम अज़ कम 2 वीक के अंदर अंदर, बाद में ईद के बाद 2 वीक के अंदर अंदर शेड्यूल हो जाएगा। उसकी आप तैयारी पे फोकस करें अपनी टाइपिंग टेस्ट की। टाइपिंग के हवाले से या कोई और आप कोई भी सवाल हो आप नीचे कमेंट करें, आपको उसका जवाब दिया जाएगा। अब नीचे कमेंट ये भी करें कि इरिगेशन का टाइपिंग टेस्ट किस किस स्टूडेंट का होने वाला है, किस किस ने अप्लाई किया हुआ है, वो नीचे अपना नाम लिखे और अपने सिटी का नाम भी लिखे। और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया है उनकी टाइपिंग स्पीड कितनी आई है वो भी नीचे मेंशन करें। और आपका कोई सवाल हो वो भी आप नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, आपको इंशाल्लाह जवाब दिया जाएगा। और कोशिश करूंगा कि मैं नेक्स्ट जो है हर दूसरे तीसरे दिन वीडियो लगाऊं। और आपका कोई भी सवाल हो आप जो है वो व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो आपके कमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए बनाई जाएगी। इसके अलावा जो अपडेट है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दूंगा। दुआ में याद रखना, इंशाल्लाह नेक्स्ट एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।